बीजेपी वॉशिंग मशीन नहीं गंगा मैया लगेगी, क्योंकि इतने पापी आ चुके हैं। एज अ आम आदमी ऐसा महसूस हो रहा है इस समय पे मुझे कि मैं एक चोर के घर से निकलकर दूसरे चोर के झोली में जाके बैठ गया, क्योंकि करप्शन तो वहाँ पे भी बहुत है। सबसे मेजर केसेस कम से कम 24 ऐसे नाम आप सामने रख सकते हैं, 23 से 24 लोग जो करप्ट थे, कांग्रेस में थे या किसी और पार्टी में थे, बीजेपी में आए, वॉशिंग मशीन की तरह धुल गए, और आपको लगता है करप्शन नहीं हो रहा होगा। तो पहला प्रश्न का एक चरण के आपको आम आदमी बन के ये फील हो रहा है कि अभी एक चोर की गोदी से दूसरी चोर, तो जनता ने तो तीसरी बार लगातार मैंडेट दी और जनता भारत की सब समझती है, कहाँ टाइट करना था, कितना टाइट करना था वो भी वो जानती है। दूसरी बात, हाँ ये चीज़ है कि बीजेपी वॉशिंग मशीन नहीं गंगा मैया लगेगी, क्योंकि इतने पापी आ चुके हैं। लेकिन लेट्स बी प्रैग्मेटिक एज न्यूट्रल पर्सन्स, बीजेपी एक पॉलिटिकल पार्टी है और पॉलिटिकल पार्टी चुनाव लड़ती है चुनाव जीतने।